देखिए फ्रेंड्स, एसएससी सीजीएल 2021 के जो टीयर थर्ड है उसका रिजल्ट आ चुका है। ये इस तरफ आया है, पहला कॉलम सीरियल नंबर, दूसरा कॉलम रोल नंबर, तीसरा कॉलम कैटेगरी और चौथा कॉलम नेम। कैंडिडेट का नेम दे रखा चौथे कॉलम में, नीचे दे रखा एक्सप्लेनेशन ऑफ कोड्स यूज फॉर कैटेगरी। जैसे कि फ्रेंड्स 0 कोड है कैटेगरी के लिए, वो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करता है। इसी प्रकार फ्रेंड्स जो 6 कोड है कैटेगरी के लिए, वो ओबीसी कैटेगरी के लिए बिलोंग करता है। इसी प्रकार फ्रेंड्स जो यूआर कैटेगरी है उसके लिए फ्रेंड्स नो कोड चूज किया गया है। इस प्रकार फ्रेंड्स एसएससी सीजीएल 2021 का टीयर थर्ड का रिजल्ट आ चुका है।